अस्सलामुअलैकुम। मैं डॉक्टर सत्तार अवान और आज एक नई वीडियो के साथ। मौसमियाती तब्दीलियों का इंसानी सेहत पर बहुत ज़्यादा असर होता है और ये उन लोगों पर ज़्यादा असर होता है जिन लोगों की इम्यूनिटी या कुव्वत मुदाफ़ियत बहुत ज़्यादा कमज़ोर होती है। मौसमियाती तब्दीलियों में वायरल इन्फेक्शन और बैक्टीरियल इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा फैलते हैं। आजकल जैसे मौसम चेंज हो रहा है और अक्सर लोग नज़ला, ज़ुकाम, फ्लू, गले पर रेशा गिरना और गले के इन्फेक्शन में मुब्तला हो रहे हैं, तो अक्सर लोग एक बहुत बड़ी गलती करते हैं कि वो फौरन ही एंटीबायोटिक्स पे जंप लेकर एंटीबायोटिक्स मेडिसिन का इस्तेमाल शुरू कर देते हैं, जिसकी वजह से उनकी बीमारी कम होने की बजाय बढ़ना शुरू हो जाती है, क्योंकि ना उन्हें ये पता होता है कि ये वायरल इन्फेक्शन है या बैक्टीरियल इन्फेक्शन है। अब वायरल इन्फेक्शन के लिए वायरल ही मेडिसिन काम करेगी और बैक्टीरियल इन्फेक्शन के लिए बैक्टीरियल ही मेडिसिन काम करेगी। तो इसके लिए आप नेचुरल वेज को अहमियत दें। जितना ज़्यादा हो सके आप एंटीबायोटिक्स, मेडिसिन और केमिकल ज़्यादा मेडिसिन से अवॉइड करें और नेचुरल वेज पर फोकस करें, ताकि आपकी इम्यूनिटी बूस्ट हो, कुव्वत मुदाफ़ियत मजबूत हो, ताकि आप सेहतमंद रहें। बुनियादी तौर पर आज मैं आपको चंद ऐसी होम रेमेडीज बता रहा हूँ जो आप इस्तेमाल करके मौसमियाती तगय्युर और तबद्दुल की बीमारियों से बच सकते हैं। बेसिकली बीमारियां इंसान को कमज़ोर करती हैं। सबसे पहले आपको जिंजर हनी टी लेनी चाहिए, यानी अदरक और शहद का कहवा। सबसे पहले आप अदरक को काट कर 1 इंच का टुकड़ा लें, उसे गर्म पानी में बॉयल करें और ज़ैके के लिए शहद इस्तेमाल कर लें। शहद वैसे भी आब शफा है और अदरक इंतहाई एंटीबायोटिक्स काम करती है और एंटीऑक्सीडेंट के तौर पर काम करती है और इंतहाई मुफीद चीज़ है। नंबर 2, कलवंजी। कलवंजी के बारे में सरवर कायनात हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान मुबारक है कि मौत के बगैर कलवंजी में हर मर्ज की शफा है। जहाँ पर हदीस मुबारका का जिक्र आ जाता है तो वहाँ पे इंसान की ज़बान को ताले लग जाते हैं। कलवंजी का इस्तेमाल करने का तरीकाकार ये है कि आप रोज़ाना 7 से 11 दाने चबा कर इस्तेमाल करें, न कि उन्हें निगल लें। निगल लेने में वो ज़्यादा इफेक्टिव नहीं होते। नंबर 3, गरम दूध और हल्दी और काली मिर्च का इस्तेमाल करें। हल्दी और गर्म दूध के असर को काली मिर्च तेज करती है और इससे भी आप नज़ला, ज़ुकाम, खांसी और गले पर रेशे की गिरने की बीमारियों से बच सकते हैं। नंबर 4, अल्लाह ताला ने हर मौसम के साथ इंसान के लिए फल फ्रूट्स उतारे हैं, तो सिट्रस फ्रूट्स का इस्तेमाल करना चाहिए। सिट्रस फ्रूट में विटामिन सी होता है और ये नज़ला, ज़ुकाम, खांसी के लिए और फ्लू के लिए इंतहाई मुफीद है। नंबर 5, विटामिन डी का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करना चाहिए। अक्सर लोग विटामिन डी की कमी का शिकार हैं। विटामिन डी की कमी की वजह से इम्यूनिटी कमज़ोर होती है। विटामिन डी की कमी का टेस्ट करवाया जा सकता है, तो विटामिन डी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। विटामिन डी
आपको फल फ्रूट्स में भी मिलता है, मछली के गोश्त में भी मिलता है और अंडे में भी मिलता है। आप एग्स वगैरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं, खासकर हाफ बॉयल एग्स इस्तेमाल करें, विटामिन डी की कमी पूरी हो सकती है। उम्मीद है इससे आपकी नज़ला ज़ुकाम या जो सीजनल फ्लू है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। मज़ीद बराह दुनियाए होम्योपैथी में सीजनल तब्दीलियों के लिए नज़ला ज़ुकाम, खांसी, बुखार और गले पर रेशा गिरना, गले के इन्फेक्शन के लिए एक मेडिसिन है डल्का मारा 30। डल्का मारा 30 के 5-5 कतरे आप दिन में 3 बार इस्तेमाल करें, 3 दिन इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह ताला नज़ला ज़ुकाम, खांसी और बुखार से अफाका हो जाएगा। उम्मीद है आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई होगी। मज़ीद ऐसी मालूमात और वीडियो हासिल करने के लिए मेरे यूट्यूब चैनल हेल्थ चैट विद डॉक्टर अब्दुल सत्तार अमान को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट्स करें। आपके कमेंट्स हमारे लिए विटामिन की हैसियत रखते हैं। अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखें। थैंक यू, शुक्रिया।